यहाँ बड़ा संजीदा इज्तिमा है, मैं बड़ी खास बात करने लगा हूँ। सारे साइंसदान कहते हैं जमीन घूमती है। आला हजरत ने इतनी मोटी किताब लिखी है, जमीन साकन है। फरमाते थे हम जैसे मर्जी साइंसदान कहेंगे, आपने दलाइल दिए हैं। आप फरमाते हैं जब नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुस्लिम शरीफ में मौजूद है कि जब अल्लाह ने जमीन को पैदा किया, जमीन कांपने लगी तो अल्लाह ने पहाड़ों को मीखें बना के, किले बना के अंदर लगा दिया तो जमीन ठहर गई। फरमाने लगे जब मुस्तफ़ा करीम ने कह दिया ठहर गई है, तो सारे साइंसदान भी कहें तो हम मानने को तैयार नहीं कि घूमती है।